Subscribe to our YouTube channel. Press the bell icon to get the latest updates. सारे पत्रकार साथियों नु मेरा नमस्कार। आज श्री गुरु गोबिंद सिंह जी दे प्रकाश उत्सव के अवसर से मैं सारे नु पूरे पंजाब नु पत्रकार साथियों नु लख लख बधाइया देनी हूं। और हुण मैं बुलावा देनी हूं, आमंत्रित करनी हूं पंजाब कांग्रेस कमेटी दे साडे अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू साहब नु कि अज दी ओ पहली वर्चुअल कहिए डिजिटल जूम प्रेस वार्ता नु जड़ा है संबोधित करन। मैं आमंत्रित करनी हूं नवजोत सिंह सिद्धू साहब। डियर फ्रेंड्स, आई कैन बिलीव एनीथिंग प्रोवाइडेड इट इज इनक्रेडिबल। टू मी डूइंग अ प्रेस कॉन्फ्रेंस, अ डिजिटल प्रेस कॉन्फ्रेंस in itself is an incredible idea. I'm doing it for the first time. So therefore, jo bhi election commission ne kiya, the Congress takes a lot of pride in announcing that we are the first ones to adhere to those norms. Because tusi jinna marzi kaho, manukhi jeevan to utte kise cheez da mol nahi, aur ohda tol mol koi kar vi nahi sakta. Therefore, to protect lives, it is very, very important that we set examples. A good example is probably the best sermon that you can preach. It is a language that everybody understands. Mere saab de naal assi apniyan 117 vidhan sabhaan de vich message bhej ditta. It is loud and clear. And what better day, what an auspicious day, jis guru saab ne sanu ekta naal bannya, punjabiyat naal bannya, aapsi bhaichare naal bannya, khalas khalsa rachya. ਉਹ ਜੇ ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਕਲਿਆਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਐਸੀ ਫਿਊਚਰਿਸਟਿਕ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੈਂਪੇਨ ਦੇ ਵੱਲ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਇਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਨਿਊ, ਇਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਨੋਵਲ, ਬਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਨੀਡ ਆਫ ਦ ਆਰ। ਵੀ ਮਸਟ ਐਕਸੈਪਟ ਇਟ ਇਨ ਲਾਈਫ ਐਜ਼ ਇਨ ਚੈਸ, ਇਟ ਇਜ਼ ਫੋਰ ਥੋਟ ਦੈਟ ਵਿਨਸ, ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਫਿਊਚਰ। The entire scenario, the Congress party has issued instructions even from the Central High Command. I received those instructions well in advance. Maybe election commission de announcement to pehla hi Venugopal saab da sanu eh nirdesh aa gaya si. So as disciplined soldiers, it tay hai ke digital Punjab will be the critical connect between people and the electoral parties. Therefore, for me, this time, this is going to be a digital portal for election. Because I don't think ke is ton zyada assi navinikaran kar sakde hain. Te main is gal de vich, I take a lot of pride that we have taken the initiative, we've seized the nettle, and we are the first to start with the disha nirdesh and the directions of the election commission. Any questions? Main aamantrit karni ho jehde vi sara patrakar saathi eh mudde te sambandhit sawal karna chahe te mera nivedan hai apna hath khada kar de ya chat box vich dass de jo vi sawal tusi Congress adhyaksh सिद्धू साहब नाल करना चाहते हो। किसी का कोई सवाल? या अनिल भारद्वाज जी अपने आप को अनम्यूट कीजिएगा और सवाल कीजिएगा। सिद्धू साहब सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल भाई जान। सिद्धू साहब अगली 14 नु वोटा पैणी है, अज 9 तारीख हो गई, समा बहुत घट है, कदों तक कैंडीडेट जो अनाउंस हो जाएंगे? आम आदमी पार्टी लगभग कर चुकी है, अकाली दल लगभग कर चुका है, हम निगाह जो है तो और बीजेपी गठबंधन से टिकी हुई हैं, कांग्रेस कदों तक अपने जो उम्मीदवार ने ऐलान कर देगी? भाजी मैं तुम्हें एक ही गुजारिश करनी है कि यह तो सा परसनल मामला है, बड़ी छेती हो जाना है जो भी होना, क्योंकि दिन ही उन्ने के रह गए हैं। मेरे हिसाब के इस चीज के उत्ते स्टिक करिए जी प्रेजेंट जिंद उ मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा, नहीं तो फिर मुद्दा कुछ होर ही बन जाता है और वो किसी होर ही पासे लंघ जाता है। सो प्लीज बेयर विद मी।
We are at it. Even today, the screening committee meeting is going on. We will take our decisions after careful thought. The Congress always, pichli baar bhi, Congress end de vich jaake announce kar di hai. Aur ode kuch karan hai. We don't want to divulge it through the media. But I think we need to focus on the issues today. ते मैं अज भी अगर तुहाडे सवाल दा असली जवाब देना होवे ते तुसी देखिया होना कि पिछले 5-7 दिनां दे विच असी इशूज तो डायग्रेस कर गए। तुसी ध्यान नाल नोटिस करो कि जदे प्राइम मिनिस्टर साहब इत्थे आए है पंजाब दी चाहे असी नौकरियां दी गल करिए चाहे असी किसानी दी गल करिए चाहे वड्डे किसी भी मुद्दे की गल करिए लॉ एंड ऑर्डर की गल करिए तप्पड़ रुल जांदे है सिर्फ एक ही मुद्दा जिहा रह जांदा है जिदा पंजाब दियां जिंदगियां दे उत्ते कोई असर नहीं है और पंजाब जिन्हों मनदा ही है इस करके इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू पुल बैक पीपल ऑन इश्यूज एंड ये जिहड़ी फ्यूचरिस्टिक चीज है जिहड़ा मैं डिजिटल पंजाब की गल करदा ये पंजाब मॉडल का हिस्सा भी है इस करके आई बिलीव इन इट। जे मैं अज ये सुपने च सोचा कि भाई मैं करप्शन कितना दूर करांगा पंजाब च सदियां तो चली आती है ते इनू किदां दूर करांगा मैं इस करप्शन नू ते लोकां दी सरकार नू मैं लोकां दे द्वार किदां लजावांगा राइट और ये सिस्टम दा जिहड़ा आवा उत्या होया है भावें तहसीलां दे विच जाओ उत्थे करप्शन है भावें तुसीं म्युनिसिपैलिटियां दे विच जाओ उत्थे करप्शन है जिथे जाओ उत्थे करप्शन है इस इंटरफेस नू मैं किदां मुका सकदा ते ओह भी डिजिटल पंजाब इज दी सोल्यूशन लोकां दी सरकार उहनां दे द्वार जदों मैं मिनिस्टर सी पहले 6 महीने सिरे चाड़ता सी और मतलब ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट पॉलिसी भी जिथे 50 लाख कमाए जाते 40-40 करोड़ मतलब 200-400 गुना फर्क पै गया सी। ईवन टुडे आई थिंक देर इज नो वे आउट वी विल हैव टू मूव टूवर्ड्स डिजिटल पंजाब वेदर इट इज अ सिंगल विंडो सिस्टम वेदर इट इज एंटरप्रेन्योरशिप चाहे किसी ने बर्थ सर्टिफिकेट लेने हैं चाहे डेथ सर्टिफिकेट लेने हैं चाहे किसी ने नक्शे बनवाने हैं भाजी ये तुसी विदेशों के विच अगर तुसी देखोगे और कई राज ने ऐसे स्पेशली आंध्र प्रदेश और टैक्स हैवी जिहड़े राज हैगे ने जिहड़े आत्मनिर्भर राज ने वो मतलब लोगों कोई भी चीज़ अगर उन्होंने पास करवानी है इट इज़ कंसिडर्ड डीम्ड टू बी पास्ड वंस दे पुट इन देयर रिक्वेस्ट ऑन द कंप्यूटर। So we are headed in that direction. ये साढ़े उत्ते एक ऐसी आपदा आ पई है कि साढ़ा इलेक्शन भी अज उसे चैनल के थ्रू लड़िया जाना है। Therefore, I think it is very important that we prevent and prepare rather than repent and repair. कई बार बंगाल दे विच मैं देखिया किड़िया-किड़िया रैलियां हुई हैं फिर we were repenting and we were repairing rather than preventing and preparing. So I think the Congress party has taken the first initiative of preparedness, preparing, and with that preparedness, we will be preventing. Thank you. मैं आमंत्रित करती हूँ कंचन वासदेव जी को और उन्हें अनम्यूट आप अपने आप को करिए। कंचन जी सवाल कीजिए। Sidhu sir, how exactly are you going to campaign then? If there are going to be no rallies, no personal touch, no contact programs, then how is the party going to convey a message to people? What is being offered? Kanchan ma'am, hope sees the invisible and conquers the impossible. The direction has come till the 15th of January. So I am the eternal optimist. I will always believe that things will change for the better. But till the 15th of January, the directions are very clear that you will have to campaign digitally and through WhatsApps or whatever it is. We've already done, I've done almost 40-50 rallies throughout Punjab. The CM would have done similar amount of rallies. We hope that things will change after the 15th of January. There is every possibility. And in case things go worse, which is looking likely, then what cannot be cured has got to be endured. We will have to pass through this litmus test. Life has to be given importance. And, jo saadiyan seemaan ne, unna de vich reh gayi, sanu pair pasarne pae. Thank you. Main Kailash Nath ji ko request karungi, apne aap ko unmute karein aur sawal puchhe. Kailash Nath ji. सिद्धू साहब ये बहुत अच्छी आपने बात कही कि लाइफ हमेशा ऊपर है
ये जो सारे सर्कमस्टेंसेस हैं, अगर सपोज करिए अगर स्थितियां नहीं सुधरती हैं, तो एक पॉलिटिकल पार्टी के रूप में क्या चैलेंजेस आप अपने अपने सामने देख रहे हैं इसको? देखिए, ये पॉलिटिकल पार्टी के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है कि आप लोगों का ट्रस्ट जो है, यू नो, इट इज अ सिचुएशन वेयर यू विल हैव टू रीगेन दैट ट्रस्ट. The last 2-3 months that we've changed the chief minister, Captain Amrinder Singh ko change karne ke baad, wo trust humne bahut sara regain kiya hai. We are coming up with a fresh agenda. Aur wo 5000 promises wala agenda nahi hai. It is important for us to bring pro-people policies. Policy is the most important thing. Not shagufas, not jugaads, not schemes, but बजटरी एलोकेशन के साथ रिसर्च ड्रिवन पॉलिसीज, एंड दे शुड नॉट बी मोर देन 10, 15, 5, 7 जितने भी पॉइंट्स हैं, एंड उन्हीं के बीच में रह के हम लोगों को वो चीजें एड्रेस करनी चाहिए जो लोगों के असली इश्यूज हैं. और लोगों के असली इश्यूज से बड़ा इश्यू पंजाब का है. पंजाब का सबसे बड़ा इश्यू ये है कि वो लोगों को टैक्स करके सरकार चल रही है, और जो असली लोगों के हित में रिसोर्सेज यूज होने चाहिए थे वो लोगों की जेब में जा रहे हैं. सो द माफिया इज वर्किंग, एंड द माफियाज मनी हैज नेवर बीन एक्चुअली बॉट आउट ऑफ देयर पॉकेट्स एंड गिवन टू द पीपल ऑफ पंजाब. क्या हो रहा है ये बात आप बड़े ध्यान से समझ लीजिए. देयर इज अ वर्ड कॉल्ड रैचेटिंग. नाउ रैचेटिंग इज वेरी सिंपल वर्ड ऑफ ऑटोक्रेसी. क्या है ऑटोक्रेसी? क्या है कि जी लोगों की जो ताकतें हैं, आप पंचायतें देख लीजिए, 12,000 पंचायतें हैं, जो 12,500 पंचायतें हैं उनकी ताकत एक कमरे में सीमित कर दी, और फिर उस कमरे से एक अगले कमरे में ले गए, 4 बंदों तक सीमित कर दी. आप 73rd अमेंडमेंट देखिए, 74th अमेंडमेंट देखिए, लोगों ने जितने भी अधिकार दिए वो चंद लोगों तक सीमित रह के वहीं से ऑपरेशन हो रहा है और वो लोगों तक नहीं पहुंच रहा. अमीर आदमी 225 करोड़ टैक्स दे रहा है, गरीब आज भी 52,000 करोड़ worth of taxes वो दे रहा है. So therefore, to decentralize power from a few people and make the people of Punjab shareholders of power is the most important thing which will resonate the spirit of the constitution which says power of the people must return to the people. तो ये हमारा पंजाब मॉडल कह लो आप, कांग्रेस का पंजाब मॉडल कह लो, मोर देन कांग्रेस इट इज द पीपल्स मॉडल, के हम लोग वो पैसे लोगों तक कैसे पहुंचा सकते हैं, चोरी कैसे रोक सकते हैं, डिजिटल पंजाब कैसे खड़ा कर सकते हैं, सिंगल विंडो कैसे खड़ी कर सकते हैं, विमेन एम्पावरमेंट किस तरीके से एज एन इन्वेस्टमेंट, नॉट एन इलेक्शन स्टंट कि 18 साल की लड़की जो होगी उसके ऊपर हम वोट लेने के लिए उसको 1,000 रुपया दे दें, नो, बट एज एन इन्वेस्टमेंट इन द फ्यूचर generations, 5 साल की बेटी हो 8वीं पढ़ी उसको incentivize करना, making them an integral part of the पंजाब economy, उस पंजाब economy के engine का वो हिस्सा हो, चाहे कोई spark plug हो, चाहे कोई दूसरा हिस्सा हो, but they should make the पंजाबी engine ना मतलब आधी आबादी को वो पूरा हक मिले. और उसमें अगर आप देखें, हमने गृहिणी को भी बहुत बड़ा दर्जा दिया है, जो निष्काम कर्म करती है लेकिन उसके काम की कभी कोई वैल्यू नहीं पड़ती, उसके साथ जो बच्चे पढ़ रहे हैं उसमें भी द गर्ल चाइल्ड हैज ऑलवेज बीन इग्नोर्ड. आई मीन 17 की हुई नहीं, शादी कर दो, उसको दूसरे स्कूल में भेजो. आई थिंक ऑल दैट हैज टू बी पुट टू रेस्ट. द कांग्रेस प्रेसिडेंट टोल्ड अस 50% रिजर्वेशन इन द म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, वी हैव गिवन दैट ऑलरेडी, वी नीड टू टेक इट फॉरवर्ड. इट इज द ड्रीम ऑफ प्रियंका गांधी जी, 40% रिजर्वेशन उन्होंने यूपी में दी है. हम विमेन एम्पावरमेंट के लिए एक बहुत सॉलिड प्लान लेके आए, और उस प्लान को हम थ्रू द माफिया मनी वी विल अकम्प्लिश इट टू द टी. देर आर अदर इश्यूज, एंटरप्रेन्योरशिप, देर आर अदर इश्यूज ऑफ गिविंग एंटरप्रेन्योरशिप टू यूथ, द अर्बन एम्प्लॉयमेंट, सबसे बड़ी बात द अर्बन एम्प्लॉयमेंट गारंटी मिशन, which is a key thing that we are offering, के हम 5 लाख लोगों को
इतनी जॉब्स देंगे। और इनकम जनरेशन में भी अगर हम बात करते हैं कि हम लोग वैट नहीं लगा रहे हैं, हम लोग ठेकेदारी सिस्टम जो है उसको तूल देते हुए हम लोग 25-30 हजार करोड़ रुपए शराब में से मिस कर रहे हैं, कम से कम नहीं 5-7 हजार करोड़ की तो चोरी है जिसे हम डेलिबरेटली इग्नोर कर जाते हैं, राइट? दैट इज इंडिविजुअल बेनिफिट। केवल में वी नेवर क्रिएटेड कंपटीशन, वी क्रिएटेड अ मोनोपोली फॉर वन सिंगल फैमिली एंड दैट इज इंटवाइंड। व्हाई नॉट क्रिएट अ कंपटीशन सो दैट द केबल 450 से वो 200 का उसका रेट आए, और जो एक एमएसओ ये चलाता है 7-8 एमएसओ हो, ताकि वो केबल सरकार को भी 2 करोड़ टेलीविजन सेट्स को 10 लाख दिखाया जाता है, ताकि वो सरकार को भी पैसे दे, लोगों को भी बेनिफिट हो, लोग 200 में 225 में केबल देखें और सरकार को कम से कम नहीं मिनिमम 5,000 करोड़ आए। द सेम गोज फॉर सैंड। नाउ क्योंकि ये इतना स्वार्थी सिस्टम हो चुका है, क्योंकि ये सिस्टम लेजिस्लेचर की गरिमा को इतना छोटा बना चुका है, क्योंकि द पीपल चोज एमएलएज एंड एमपीज बट इस सिस्टम को अफसरों का गुलाम बना चुका है चीफ मिनिस्टर या दो चीफ मिनिस्टर 25 साल में, क्योंकि ये सिस्टम चंद लोगों तक सीमित रह चुका है। इसलिए मुझे ये लगता है कि वी नीड टू मेक अ चेंज दैट एक्चुअली बेनिफिट्स द पीपल ऑफ पंजाब। आई विल एक्चुअली सिट विद द मैनिफेस्टो कमेटी, देयर इज अलका जी, बाजवा साहब, बाकी सब लोग भी हैं, एंड वेरी सून यू विल नो व्हाट द पीपल्स पंजाब मॉडल इज, व्हाट कांग्रेस इज थिंकिंग अबाउट। इट इज नॉट थिंकिंग अबाउट 250 प्रोमिसेस fake, it is thinking about 12, 13, 10, 8 things that we will discuss together and bring forth and say this is how we will accomplish it and we will do it. It is a very doable thing, but it will change this system, this ratcheting, this power in a few hands, this power which is centralized, you know, autocracy in the garbs of democracy, iron hands in velvet gloves, all this will be changed. This masquerading will be cut off and we will connect to the people at the lowest level. Today, the first man in the queue, the privileged class is benefiting. I think this model will take the benefits to the last man in the queue. जब ये पंजाब मॉडल एनविसेज होता है, जब भी जितने लोगों ने इसमें योगदान दिया है वो यही सोचते हैं कि जब कोई भी पॉलिसी बनेगी उसका फायदा कतार में आखिरी आदमी को कैसे इन्फ्लुएंस करे। सिद्धू जी, नेक्स्ट सवाल है मोहित श्रीवास्तव जी का, और मैं आप सभी से निवेदन कर रही हूँ आपका जो सवाल है आज जिसको लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस उस पे रहे, धन्यवाद। मोहित जी सवाल कीजिए, अपने आप को अनम्यूट कीजिए। सिद्धू साहब, मेरा सवाल कैंपेन पे फोकस है। जैसे पंजाब कांग्रेस है, तुसी भी सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव हो, लेकिन जड़ी तुसी रैलियां करते हो उत्थे बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, लेकिन वो हालात रहे नहीं। हुन जड़ा हैगा वर्चुअल कैंपेन पार्टी की प्लान कर रही है या डोर टू डोर कर रही है, वर्चुअल कैंपेन की प्लानिंग कैसे कर रही है जिसे कांग्रेस की गल जो है लोगों तक पहुंच सके, खासकर पिंडा दे विच। देखो जी, डोर टू डोर तो हुंदा ही है, इहदे च कोई शक नहीं है, पर डोर टू डोर तुसी पंज घर करोगे, जदों तुसी हुन डिजिटल कर रहे हो ते तुसी 5-10 लाख तक भी पहुंचा सकते हो। इट डिपेंड्स ऑन योर नेटवर्क। साडे कार्यकर्ता ने, साडे वर्कर ने, मतलब ये कोई लेस पावरफुल मीनस नहीं ने, ये दिस इज अ वेरी वेरी पोटेंट, वेरी पावरफुल, एंड जिहदी प्रेजेंस है। तुसी देखो, मैं अपनी अपनी मां नूं याद करां, तो साडे कोई फोन नहीं हुंदे सी, असीं नंबर प्लीज करके कहिंदे हुंदे सी लाइटनिंग कॉल मिला दे जी, फलाना मिला दे, ढमकाना मिला दे। अज तुसी इक रिक्शे वाले कोल भी देखो, उहदे कोल तुहाडे व्हाट्सएप पहुंचते हैं, उहदे कोल पोलिटिकल न्यूज़ पहुंचती है, वह कितना अवेयर है। हाउ अवेयर इज अ कॉमन मैन, यू कैन मेक आउट द पावर ऑफ सोशल मीडिया, बट द सोशल मीडिया ऑल्सो हैज अ लॉट ऑफ एडल्ट्रेशन। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी टेक आवर कैंपेन ऑफ सोशल मीडिया टू द पीपल, बिकॉज दिस इज समथिंग विच हैज बीन बॉट अपॉन अस बाय गॉड। हुण तुसीं हुण रब नाल तां नहीं ना लड़ लांगे असीं। Therefore, jo sade vas de vich hai, do your best with whatever you have, wherever you are. I think the best thing that we have today is the connection. And let me tell you,
the most important facet of the Punjab model is digital Punjab. Governance reforms. मैं तुहानूं दस रहा कि सब तो पहली चीज जिहड़ी असीं गल करांगे सर वो governance reforms दी है to give constitutional powers to panchayats. 170 अधिकार ने पंचायतों के राजीव गांधी जी की सब तो वड्डी विजन जिहड़ी सी पंचायत स्वराज सी लेकिन असीं कित्थे लिया के खड़ियां करतीआं उह पंचायतां 12,500 पंचायतां उत्थे सैकटरी चलाउंदे ने उहनां नूं हां जी वह एक भी डिसीजन नहीं लै सकते सी दी पंचायती राज दैट राजीव जी ड्रीम्ड ऑफ ईवन कुड लेवी टैक्सेस वो एक आत्मनिर्भर चीज सी 73rd अमेंडमेंट 74th अमेंडमेंट वो इन्हां नूं बिल्कुल आजाद रखती है म्यूनसिपल काउंसल्स नूं म्यूनसिपल कमेटियां नूं ते पंचायतां नूं तो असीं ये अधिकार उन्हां नूं देने हैं वी विल क्रिएट अ न्यू डिजिटल पंजाब वेयर मोर देन 150 गवर्नमेंट सर्विसेज such as certificates, licenses, cards, permits, approvals, business entrepreneurship will be given online. That is the vision that I envisage. And ਇਹਦੇ ਬਿਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਸਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕੂਲਰ ਆਇਆ ਸੀ ਇਹ 2007 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇੰਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਈ ਫਾਈਲਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੀ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਹਰੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਦਿਆਂਗੇ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਤਹਿਸੀਲ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮਿਲ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਨਕਸ਼ਾ ਪਾਸ ਕਰਾ ਲਿਆ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਰਹਿ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣੀ ਮਹਾਰਾਜ ਚਾਹੇ ਉਹ ਥਾਣੇ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹਦੇ ਲੈਂਡ ਰਿਕਾਰਡਸ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ੀਰਕਪੁਰ ਦੇਖਦਾ ਜ਼ੀਰਕਪੁਰ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਖਸਰਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ 8-8 ਵਾਰ ਪਲਾਟ ਵਿਕਿਆ ਹੈ ਮਤਲਬ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਖਸਰੇ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਥਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਾਸਟਰ ਪਲਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਪਰ ਇੰਪੋਜ਼ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖਸਰਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਪਰ ਇੰਪੋਜ਼ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਾਸਟਰ ਪਲਾਨ ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਸਮਾਲ ਥਿੰਗਸ ਵਿਚ ਇਨ ਦੀ ਐਂਡ ਮੇਕ ਅ ਬਿਗ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆਈ ਵਾਸ ਟੋਲਡ ਵੈਨ ਆਈ ਵਾਸ ਯੰਗ ਦੈਟ ਸਮਾਲ ਲੀਕਸ ਕੈਨ ਸਿੰਕ ਅ ਬਿਗ ਸ਼ਿਪ ਆਈ ਮੀਨ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਸਮਾਲ ਲੀਕਸ ਵਿਚ ਹੈਵ ਸੰਕ ਆਰ ਸ਼ਿਪ ਫੋਰ ਦ ਲਾਸਟ 25 ਈਅਰਸ We are now on the brink of financial emergency. Therefore, we will have to gear up and fight booted and spurred. Yeah. Main swarn har khabar nu kaangi apne aap ko unmute karo aur sawal poocho. Next question. Haan ji. Ji, Sidhu sahab, mera Mohit ji ke saath ka hi sawal hai. Mera ye sawal hai ki abhi chunav aayog ne 15 January tak kisi tarah ka jalsa कोई रोड शो नया नुक्कड़ सभा करने से मना कर दिया डिजिटल की बात आप कर रहे हैं एंड आखिरी पंक्ति में खड़े इंसान की बात आप मॉडल की कर रहे हैं पीपल मॉडल की बात कर रहे हैं तो क्या कांग्रेस का कैंडिडेट जो अभी लिस्ट भी अनाउंस होनी है मैनिफेस्टो एंड मतदाता तक कैसे डाउनलोड होगा क्या डिजिटलाइज इतने कम समय में इज इट पॉसिबल कि ये हो पाएगा और हो पाएगा तो कैसे हो पाएगा नहीं सर मैं ये कोई आज पहली बार तो बात की नहीं है सर ये तो मतलब घट तो घट नहीं 60-70 रैलियां तो मेरी हो चुकी हैं सर उदा ही चीफ मिनिस्टर दियां हो चुकी ने असीं इस गल नूं बड़ी क्लीयरली समझा चुके हैं लेकिन इस गल नूं होर चंगे तरीके दे नाल असीं अगर वी वॉन्ट टू कैरी इट फॉरवर्ड तो वी विल डू इट लाइक दिस और मैं बड़ा क्लीयर हाँ सर कि 25 साल तो जिहड़ी सरकार चल रही है ना जी ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਮਾਈਂਡ ਆਊਟਸੋਰਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਹੈਵ ਆਊਟਸੋਰਸਡ ਦੀ ਮਾਈਂਡ ਆਫ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਚਾਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ MLA ਤੁਹਾਡਾ ਲੈਗਿਸਲੇਟ ਕਰਦਾ ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੈ MLA ਨਹੀਂ ਲੈਗਿਸਲੇਟ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਲਾਅ ਕਿਹੜਾ ਆ ਰਿਹਾ ਰਾਤੀ ਲਾਅ ਬਣਦਾ ਸਵੇਰੇ ਉਹਦੇ ਚ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਲਾਅ ਅੱਛਾ ਇਹ ਲਾਅ ਹੈ ਦੈਟ ਸ਼ੁੱਡ ਹੈਵ ਬੀਨ ਡਨ ਬਾਈ ਅਸ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇੰਨੀ ਕੁ ਆਊਟਸੋਰਸਿੰਗ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਉਹ ਕੰਟਰੈਕਟ ਬਣਾ ਕੇ ਹੋਰ ਤੇ ਹੋਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਸੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਫਲਾਨੀ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਟੈਂਡਰ ਕਿਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ BDPO ਕਿੱਥੋਂ ਆਰਡਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਸਾਈਨਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਕੀ ਅਧਿਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਬੜੀ ਖਤਰਨਾਕ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਸਰ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ MLA ਨੂੰ
लेजिस्लेट नहीं करा रहे और उन्होंने मंत्रालय गुलाम बना के खड़े करते, मतलब मंत्रालय गुलाम बन चुके हैं। आईएएस अफसर जाता है, जो चीफ मिनिस्टर कहता है वो करता है, जिदा काम चीफ मिनिस्टर कहता है हो जाता है। इट इज सच अ सेंट्रलाइज्ड सिस्टम एंड एज आई एम सेइंग के द माइंड ऑफ द गवर्नमेंट हैज बीन आउटसोर्स्ड कंप्लीटली। वी नीड टू ब्रिंग इट बैक, वी नीड टू ब्रिंग इट बैक एंड सर्टन ड्यूटीज टू द पीपल हु आर रिस्पॉन्सिबल। एक एमएलए पुलिस के थानेदार के उत्ते डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, ना कि पुलिस के एसएसपी ते भी मेरा एसएसपी बदलिया गया तो मेरा कोई काम नहीं होना, वो काम दे इन रूटीन होने चाहिए। और एमएलए का की हुआ है जी, मैं तुम दसो सर्टिफिकेट लेना है या कुछ होर चीज लेनी है, उसे डिस्ट्रिक्ट लैवल के उत्ते काम खत्म होने चाहिए ना सर। वो सारिया डिस्ट्रिक्टों को छोड़ के इतने एक सिंगल विंडो सिस्टम एक थान के उत्ते खोल रखे, वो पिछे 50 विंडो खुल दी ने। अनम्यूट करो और सवाल करो। थैंक यू, सवाल पूछो। ठीक है सिद्धू जी, सत श्री अकाल। अलका जी सत श्री अकाल। सिद्धू जी, असीं चोणां वल वध चुके हां ते डेट्स आ चुकियां है। मेरा एक क्वेश्चन है कि जिन्हां वैल्यूज ते जिन्हां मुद्दियां ते कैप्टन साहब नूं हटा के नवी टीम लाई गई सी, 18-point agenda, 5-point agenda ते 2-point agenda, असीं इलेक्शन जाण तों पहलां उस ते कित्थे खड़े हां? देखो जी, इस तरह है कि उहदे च बैटर जवाब तुहानू चीफ मिनिस्टर साहब दे सकदे हैं, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके दे नाल काम कीता पिछले 2.5-3 महीनों दे विच अंडर दी लिमिटेशंस, ही वुड बी प्रोबेबली दी बेस्ट परसन टू आंसर योर क्वेश्चन, बिकॉज एडमिनिस्ट्रेटिव पावर उन्होंने कोल है। जो कुछ मैं कर सकता सीगा, मैं इन पब्लिक इंटरेस्ट उन्होंने गल्लां नू अगे रखता रहा। बहुत फर्क होया कैप्टन अमरिंदर सिंह दे पौने 5 साल कपड़े पाते रहे, रल मिल के खेडण दे उत्ते रहे, ते इन्हां पिछले 2-2.5 महीनों दे विच एक बदलाव की हवा, विंडस ऑफ चेंज हैव ब्लोन वेरी क्लीयरली, दोज विंडस कैन बी सीन बाय एवरीबडी। बट आई थिंक द बिगेस्ट रूम इन दिस वर्ल्ड इज अ रूम फॉर इंप्रूवमेंट। नाउ व्हेन वी आर गोइंग टू अनाउंस a particular thing, it will be policy driven. It cannot just be said for the heck of it. Kyunki oh dekho jadon tusi koi cheez nu lokan de vich le jande aur kehne aa hoega aur oh nahi hunda te oda ek effect aunda hai. Mere hisab de naal we will stand on a policy driven, policy samajho ji, neeti, research, पॉलिसी ते उहदे बजटरी एलोकेशन ड्रिवन सिस्टम, जिहड़ा कि माफिया राज नूं खत्म करूगा। देखो एक चीज बड़ी क्लीयर है, अगर ये माफिया वाला सिस्टम खड़ा रहा, अगर तुसी सैंड माइनिंग ठेकेदारी नूं दित्ती, अगर तुसी मतलब शराब पौंटी चढ़िया नूं जिदा केजरीवाल ने देती, पौंटी चढ़िया नूं ते बाकियां नूं मतलब 2-4 बंदियां नूं दे दित्ती और पंजाब फिर मारता, ते फिर मैं तुहानूं अज इक गल दस दिंदा, फिर पंजाब खड़ा नहीं होता। सो वी आर वेरी क्लीयर दैट वी विल मेक दिस चेंज, वी विल ब्रिंग अबाउट दिस चेंज थ्रू पॉलिसी एंड इट विल बी इन फ्रंट ऑफ यू इन द नेक्स्ट 5-10 days। हुण ते ज्यादा कोई देर रह नहीं गई, बाकी ये पिछले किन्ने दिनों दे विच की होया की नहीं होया, इहदे च महाराज मैं तुहानूं कुछ नहीं दस सकदा, तुसीं ज्यादा सियाणे हो। जो मैं आपको सारा भरोसा दिलांदी हां, अज साडे कांग्रेस अध्यक्ष साहब तुहाडे नाल इंटरैक्शन कर रहे, सवालां दे जवाब दे रहे, जल्दी साडे मुख्यमंत्री साहब चन्नी साहब नूं वी तुहाडे विच गाया जाएगा और जो सवाल सरकार दे लई है उह जरूर तुसीं पुछोगे। मैं अगला सवाल नील साहब नूं कहांगी, अपने आप नूं अनम्यूट करो। नील जी तुसीं सवाल पुछो। लास्ट क्वेश्चन नील साहब, लास्ट क्वेश्चन तुहाडा जी। हाँ जी, नीलपंदर जी सत श्री अकाल, की हाल है महाराज? वेरी फाइन सर, तुसी सुनाओ। बल्ले बल्ले, मेरा बड़ा डायरेक्ट जा सवाल है जी, सवाल तो काफी ने पर तुहाडे कोऑर्डिनेटर बड़े शार्प ने, एक तो वध नहीं पुछण दंदे। अच्छा ठीक है, सवाल मेरा यह है जी, तुहाडे विरोधी अकाली दल का प्रधान पिछले 3-4-6 महीनों तो साल तो सारे अफसरां नूं दबके मारदा आ रहा है कि जे साडे खिलाफ तुसीं कीता, उन्हां दी लैंग्वेज के अनअधिकारित कीता, गैर कानूनी कीता, तां तुहानूं हत्थां नाल बीजे अखां नाल चुगणे पैणगे। कांग्रेस प्रधान उन्हां अफसरां दी पिठ ते खड़ा नहीं दिखाई दे रहा, महसूस हुंदा है जी।
ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਅਫਸਰ ਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਪਿੱਠ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿਤੇ ਜਦੋਂ ਅਫਸਰਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਡਾਇਨੋਸਾਰ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਕਸਟਿੰਕਟ ਡਾਇਨੋਸਾਰ ਜਿਉਂਦੇ ਹੋ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਦੇ ਆ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਗਿੱਦੜ ਭੱਬਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਗਰਜਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵਰਸਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇਹ ਗੁੰਡਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੈ ਵੀ ਐਂ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਉਹ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਭਾਈ ਤੂੰ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੈ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਤੂੰ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਫਿਰ ਤੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਅਸੀਂ ਐ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਲੱਕੜ ਦੀ ਹਾਂਡੀ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਮਤਲਬ ਇਹ ਗਿੱਦੜ ਭੱਬਕੀਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਏਜੰਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਰੋਡ ਮੈਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦਸਾਂ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 1.5 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਕਰਜ਼ਾ ਚੜਿਆ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਤੁਸੀਂ 32,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਕਰਜ਼ਾ ਚੜਾ ਕੇ ਗਏ ਜਿਹਦੇ 272 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਪੰਜਾਬ ਪੇ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਖੜ ਕੇ ਫੇਰ ਇਹੀ ਗੁੰਡਾ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਣ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਚੀਕਾਂ ਮਾਰਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਸੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਚ ਕੁੱਟਦੇ ਤੇ ਲੁੱਟਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਬੱਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਖੋਹਦੇ ਸੀ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਖੋਹੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਵੋਟਾਂ ਖਾਤਰ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੇ ਖਾਤਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਿਰ ਗਏ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਸਾਂਝ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਥ 40 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪੰਥ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਪੰਥ ਡਟ ਕੇ ਖੜਾ ਸੀ ਤੂੰ ਜਿਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਿਹਦਾ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਮ ਲੈ ਇਹ ਅਫਸਰਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਡਰਾਉਣਾ ਧਮਕਾਉਣਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹ ਲੋਕਤੰਤਰ ਨੂੰ ਸ਼ੋਭਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਲੋਕਤੰਤਰ ਅਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸਹਿੰਦਾ ਲੋਕਤੰਤਰ ਅਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸਹਿੰਦਾ ਇਸ ਅਹੰਕਾਰ ਕਰਕੇ ਹੀ ਇਹ 14 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਭੁੱਲਿਆ ਸੀ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਸੀ ਵੀ ਜੋ 25 ਸਾਲ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਇਹ 25 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲੈ ਕਬਜ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾ ਰਾਜ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਦਲਤਾ ਰਾਜਿਆਂ ਤੋਂ ਰੰਗ ਬਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਤੇ ਭਗੌੜੇ ਹੋਏ ਹੋਏ ਇਹ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਅਹੰਕਾਰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧੌਣ ਚ ਸਰੀਆ ਫਸਾ ਕੇ ਲੋਕਤੰਤਰ ਨੂੰ ਭੈ ਤੰਤਰ ਬਣਾਉਣਾ ਡਰ ਤੰਤਰ ਬਣਾਉਣਾ ਔਰ ਨਿਭ ਕੇ ਪੋਲਿਸੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਕੀ ਪੋਲਿਸੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਪੱਲੇ ਕੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਸ਼ਰਾਬ ਬਾਰੇ ਬੋਲ ਸਕੇ ਨਾ ਇਹ ਇਨਕਮ ਬਾਰੇ ਬੋਲ ਸਕੇ ਨਾ ਇਹ ਕੇਬਲ ਬਾਰੇ ਬੋਲ ਸਕੇ ਜੁਝਾਰ ਚਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਕੇਬਲ ਹੈ ਲੱਖੀ ਚਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਇਹਦੀ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ 2 ਬੱਸਾਂ ਤੋਂ 6,000 ਬੱਸਾਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਸੁੱਖ ਵਿਲਾਸ ਬਣਾ ਲਏ ਇਹ ਬੋਲੂ ਕੀ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਮੁੱਦਾ ਕੀ ਹੈ ਲੋਲਾ ਆਦਮੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਸ਼ਰਮ ਹੋਇਆ ਖੜਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਪੱਲੇ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਅਗਲੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਮੌਕਾ ਦਾਂਗੀ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਹਰਪਿੰਦਰ ਜੀ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੀ ਅੱਗੇ ਖਤਮ ਕਰਾਂਗੇ ਹਰਪਿੰਦਰ ਜੀ ਅਨਮਿਊਟ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਾਇਸ ਇਸ਼ੂ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੂੰ ਹਰਪਿੰਦਰ ਜੀ ਆਪਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਭੀ ਵੀ ਹਮ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਪਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੂੰਗੀ ਔਰ ਆਪ ਸਭੀ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸਾਥੀਓਂ ਕੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸੇ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤੀ ਹੂੰ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਕੋ ਮੀਟਿੰਗ ਕੇ ਲਿਏ ਨਿਕਲਨਾ ਹੈ ਆਜ ਕੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਰੱਖੀ ਵੋ ਆਏ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਮਕਸਦ ਯਹੀ ਥਾ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਚੁਣਾਵ ਆਯੋਗ ਦੁਆਰਾ ਕੱਲ ਤੈਅ ਕੀਏ ਗਏ ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲਸ ਨਿਯਮ ਔਰ ਕਾਨੂੰਨੋ ਕੋ ਜੋ ਹਵਾਲਾ ਦਿਆ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਕੋ ਸਮਝਦੇ ਹੋਏ ਆਜ ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੀ ਡਿਜੀਟਲ ਜੋ ਹੈ ਹਮਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਕੀ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਕੇ ਅਧਿਕਸ਼ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਖੁਦ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣੇ ਕਾ ਮਕਸਦ ਥਾ ਕਿ ਹਮ ਸਭੀ ਲੋਕ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀਓ ਕਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਚੁਣਾਵ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਲੋਕਤੰਤਰ ਕਾ ਲੇਕਿਨ ਹਮ ਸਭ ਇਨ ਨਿਯਮੋ ਕਾ ਪਾਲਨ ਕਰੇ ਔਰ ਆਪ ਸਭੀ ਕੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਏ ਧੰਨਵਾਦ ਆਪ ਸਭ ਸਾਥੀ ਜੈ ਹਿੰਦ